हेलो मम्मीज एंड डैडीज, वेलकम बैक टू अंडर वन रूफ। आज मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ न्यूबॉर्न्स बेबीज जो होते हैं या फिर 6 महीने से अंदर के बच्चे जो होते हैं उनको कोल्ड एंड कफ क्यों ज्यादा होता है एंड आल्सो उनको कैसे प्रिवेंट करें कोल्ड या कफ से। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो देन प्रेस द रेड बटन एंड प्लीज सब्सक्राइब टू माय चैनल। बेबीज पैदा होते हैं इम्यूनिटी के साथ जिससे उनको सारा डिजीज से प्रिवेंट मिलता है, बट उनका जो इम्यूनिटी लेवल है वो फुली मेच्योर नहीं हुआ रहता है, उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इसी दौरान अगर कोई भी वायरल इन्फेक्शन के कॉन्टेक्ट में अगर बेबीज आते हैं तो उनको कोल्ड या कफ होता ही रहता है। आपको जान के हैरानी होगी, देयर आर 200 टाइप्स ऑफ वायरसेस जिसके वजह से कोल्ड होता है। लकीली मोस्ट ऑफ द कोल्ड जो बेबीज को होते हैं उनसे बेबीज का इम्यूनिटी लेवल इंक्रीज होता है। सो पेरेंट्स डोंट वरी, अगर आपका बेबी को फर्स्ट टाइम के लिए कोल्ड हुआ है तो 1 साल के अंदर बेबीज को मोस्टली 7 to 8 टाइम्स कोल्ड या कफ होता ही है। अगर आपके घर में ओल्डर चिल्ड्रन से जो कि बाहर के कंटेक्ट में ज्यादा आते हैं, जैसे स्कूल्स हो गया, मॉल्स एंड पार्क जहाँ पे क्राउड ज्यादा रहता है, उसके कांटेक्ट में अगर आते हैं तो उनके थ्रो से वायरसेस पास होता है बेबीज को, तो चांसेस ऑफ गेटिंग कोल्ड यहाँ पे ज्यादा हो जाता है। न्यूबॉर्न बेबीज में कोल्ड कफ होने का सिम्टम्स क्या क्या होता है? पहला तो बेबी का नोज अगर स्टफ्ड है या फिर उनको सांस लेने में तकलीफ हो रहा है एंड उनका रनी नोज भी है, तो ये पहला क्लू होता है जिससे आपको पता चलेगा कि आपको बेबी को कोल्ड हुआ है। इसके अलावा अगर आपका बेबी क्रैकी फील कर रहा है, फीवर होता है बेबीज को, या फिर वो रात में उनको सोने में तकलीफ हो रहा है, ज्यादा खांसते हैं, छींकते हैं ज्यादा, एंड ब्रेस्ट फीड या फॉर्मूला फीड अगर आपका बेबी कर रहे हैं तो उनको फीडिंग के टाइम में बहुत डिफिकल्टीज फील होता है, ये सारा सिम्टम्स होता है जिससे आपको पता चलेगा कि आपका बेबी को कोल्ड या कफ हुआ है। अगर पेरेंट्स इग्नोर कर देते हैं ये सारा सिम्टम्स को, देन बेबीज में मोस्ट ऑफ द टाइम न्यूमोनिया जैसा डिजीज भी दिखाई देता है और फीवर भी ज्यादा इंक्रीज हो जाता है। इसीलिए जो न्यूबॉर्न बेबीज होते हैं या फिर 2 to 3 मंथ्स के अंदर के जो इन्फेंट्स होते हैं, अगर आपको ये सारा सिम्टम्स में से कोई भी दिखाई दे रहा है देन तुरंत ही आप आपके पीडियाट्रिशियन के साथ कंसल्ट जरूर कीजिए। बेबीज को हैंड टू हैंड ना कराइए, फेस टू फेस कांटेक्ट से दूर रखिए। इससे क्या होता है कि जैसे मैं पहले बता चुकी हूँ कि पहले से उनका अगर बाहर जो जाते हैं बच्चे उनमें से अगर वायरस आता रहता है तो बेबीज को वो बहुत ही जल्दी अट्रैक्ट करता है, तो बेबीज को वो बहुत ही जल्दी पास होता है जिसके वजह से कोल्ड कफ होता है। तो इस चीज का आप ध्यान रखिए। दूसरा ये है कि अगर बेबी गीला रह जाता है, जैसे कि कपड़ा हो गया, उनका ड्रेस हो गया और या फिर नेपीस हो गया, अगर थोड़ा सा भी गीला रह जाता है तो तुरंत ही चेंज कर लीजिए, नहीं तो उसमें से भी बेबीज को जल्दी कोल्ड एंड कफ पकड़ने का चांसेस रहता है। तीसरा चीज का ध्यान रखिए रूम टेम्परेचर का। कभी भी बेबी को गर्म से ठंडा या फिर ठंडा से गर्म टेम्परेचर में जल्दी इमीडिएटली ना लेके जाइए। जैसे कि अगर आप एसी से बेबी को रूम टेम्परेचर में लेके जा रहे हैं देन प्लीज पहले ध्यान रखिए एसी ऑफ कर लीजिए पहले, उसके बाद थोड़ा देर के बाद वो रूम टेम्परेचर के साथ एडजस्ट हो जाए उसके बाद आप उसको बाहर लेके जाइए। वाइस वर्सा में जैसे आप रूम टेम्परेचर से एसी में भी ले रहे हो बच्चे को, देन उस चीज का आप ध्यान रखिए। तो ये 3 चीज का आप ध्यान रखिए, तो इससे आपका बेबी को प्रिवेंट हो सकता है कोल्ड या कफ से। इस सब के बाद भी अगर बेबी को कोल्ड या कफ होता है देन आप बेबी का हेड जो है उसको आप थोड़ा ऊपर रखिए, पिलो यूज कर सकते हैं जिसके मदद से बेबी को सांस लेने में इजी हो सकता है। इनफ लिक्विड दीजिए बेबीज को। ब्रेस्ट फीडिंग अगर आपका बेबी कर रहा है तो अच्छे से उसको ब्रेस्ट फीड कराइए। फॉर्मूला अगर दे रहे हैं तो फॉर्मूला भी सही से दीजिए। ज्यादा लिक्विड देने से बेबीज में जो कोल्ड कफ ज्यादा नहीं होता है। दूसरा चीज ये है कि नाजल ड्रॉप यूज कीजिए नाक साफ करने के लिए। एंड द मोस्ट इंपोर्टेंट वन, रूम टेम्परेचर के ऊपर भी ध्यान रखिए। आप प्रिकॉशन घर में ट्राई कर सकते हैं जो सारा चीज मैं आपको बताई हूँ, बट आप होम रेमेडीज मत दिया कीजिए। एंटीबायोटिक्स भी बेबीज को देना नहीं चाहिए। मोस्ट ऑफ द पेरेंट्स पूछते हैं कि क्या हम एस्प्रिन दे सकते हैं क्या बेबी को? बिल्कुल भी मत दीजिए एस्प्रिन। 1 साल के अंदर के बच्चों को एंटीबायोटिक्स रिकमेंड नहीं किया जाता है। ज्यादा अगर आपका बेबी में सिम्टम्स दिखाई दे रहा है देन आप डॉक्टर के साथ ही कंसल्ट कीजिए, वो जो प्रेस्क्राइब कर रहे हैं उसको फॉलो कीजिए। होम रेमेडीज बिल्कुल भी ट्राई मत कीजिए।
और एक चीज वेपर रफ्स जो होता है, जो बेबीज वेपर रफ्स भी मिलता है आजकल, बट वो बिल्कुल भी मत यूज कीजिए बेबीज के लिए, वो अच्छा नहीं होता है। वो आप बिल्कुल भी छाती में या फिर हो गया नाक में बिल्कुल भी रब मत कीजिए। एंड आल्सो बेबी को अगर कोल्ड हुआ रहेगा तो उसको पेट के बल पे भी मत सुलाइए। सो देर इज नो अदर ट्रीटमेंट्स अपार्ट फ्रॉम दिस फॉर इन्फेंट्स। जैसे मैं बोल चुकी हूँ पहले, 7 से 8 बार बेबीज को 1 साल के अंदर कोल्ड कफ होता ही रहता है। एंड जो कोल्ड एंड कफ होता है बेबीज को, वो मोस्टली 9 से 10 दिन तक रहता है। तो अगर जो सिम्टम्स में बताई हूँ वो ज्यादा दिखाई देता है बेबीज में, तो आप डॉक्टर के साथ कंसल्ट जरूर कीजिए। और बाकी प्रिकॉशन आप जैसे भी हो मेंटेन कीजिए, जिससे बेबी को कोल्ड एंड कफ ज्यादा ना हो। तो ये था कुछ टिप्स जिसको आप फॉलो करने से आई होप कि बेबी को हेल्पफुल होगा एंड आल्सो जो पेरेंट्स है उनको भी हेल्पफुल होगा। तो प्लीज इस वीडियो को शेयर कीजिए न्यू पेरेंट्स के लिए, एंड आल्सो जो एक्सपेक्टेड पेरेंट्स है उनको बहुत ही ज्यादा मदद मिलेगा। तो प्लीज शेयर एंड लाइक दिस वीडियो एंड थैंक यू।